हेलो दोस्तों, जैसा आप देख रहे होंगे ये 15 लीटर का बजाज का ग्लास लाइन गीजर है। आज हम इसको, ये अभी पेटी पैक है, अभी इसको एक बार भी खोला नहीं गया इस डब्बे को। अब हम इसे खोल के आपको दिखाएंगे इसमें क्या क्या मिलता है और ये कितने रुपए का है ये भी बता देंगे, और इसकी खासियत क्या क्या है। बिकता बहुत ज़्यादा है। चारों तरफ डब्बे का क्या क्या है 360 व्यू भी दिखा देंगे। ये एक साइड ही हो गई। इधर इसके फीचर लिखे हुए हैं, फीचर आपको बता देते हैं। एक इसमें ग्लास लाइन टैंक है। पहले आपको मॉडल बता देते हैं। इसका मॉडल है बजाज न्यू शक्ति ग्लास लाइन वाटर हीटर 15 लीटर। 15 लीटर इसकी कैपेसिटी है। बजाज का कस्टमर केयर नंबर है 1800102596 वर्ल्ड क्लास फीचर, हाई एफिशिएंसी, स्पेशल इंसुलेशन और भी कई हैं इसमें। आप इसमें ये देखो, ये लिखा हुआ है, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। इंस्टॉलेशन सूटेबल फॉर वाटर प्रेशर हेड अप टू ग्राउंड प्लस 18 फ्लोर्स 270 फीट। जैसे शहरों में क्या होता है, बहुत ऊंची ऊंची बिल्डिंग होती हैं, तो 18 मंजिला जो बिल्डिंग होगी, तो 18 मंजिल ऊपर से अगर नीचे पानी आ रहा है तो उसके प्रेशर के लिए सूटेबल है। अगर 18 से ज़्यादा मंजिल हो रही हैं, मान लो अगर 50 मंजिला बिल्डिंग है और सबसे नीचे वाले फ्लोर में अगर 18 मंजिल से ज़्यादा मंजिल से सबसे नीचे वाले मंजिल में पानी आ रहा है तो प्रेशर बहुत ज़्यादा आ जाएगा। इससे गीज़र का पानी का पाइप जो है वो फट सकता है अगर कमज़ोर पाइप रहा। तो इसके लिए आप थोड़ा हाई प्रेशर जो बियर कर सके वो वाला गीज़र लगवा लेना। बाकी इधर तो वैसे ही है जैसे दूसरी तरफ था। ये वाली साइड तो पहली वाली साइड की जैसी है। और इधर हिंदी में लिखा हुआ है। हाँ, हिंदी में ज़्यादा बढ़िया है। ये हिंदी में अत्यधिक प्रेशर एवं प्रेशर पंप इंस्टॉलेशन के लिए उपयुक्त ग्लास लाइन टैंक। देखो ये लिखा हुआ है यहाँ पे, श्रेणी 1 तल मंजिल 18 मंजिल 270 फीट। और ये केवल सांकेतिक मूल्य अजम्पशन है। अब चलो इसे हम खोलेंगे, इसके अंदर क्या क्या निकलेगा। इसके अंदर पीवीसी पाइप निकलता नहीं है, पीवीसी पाइप में अलग से ही लेना पड़ता है। किसी किसी गीजर में कंपनियां दे देती हैं, पर इस वाले गीजर में नहीं निकल रहा है। अभी देखो डब्बा खुलेगा, अब हम इसके अंदर देखेंगे कि क्या क्या है। ये वारंटी कार्ड है। ये देखो, ये सेफ्टी वॉल है, ये बांध रखा है इन्होंने। हाँ, ये ताकि किसी में कोई छूट ना जाए। इनका बाहर से पता चल जाए कि हाँ सेफ्टी वॉल डाला है कि नहीं डाला। इसमें तो डेंट लगा हुआ है। अबे ये वापस करो, उसको करो, रखो, इसको बंद करो, दूसरा लेके आओ। तो डेंटेड पीस आ गया है। इसको वापस करो, बंद करो, तो वापस करो इसको, वरना वो बोलेगा कि तुमने गिराया।